भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार भारत के कई राज्यों में भारी बारिश की संभावना। नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं अक्षय कुमार। आइए नजर डालते हैं आज की प्रमुख कृषि खबरों पर। दक्षिण प्रायद्वीप पे भारत में अगले 4 से 5 दिनों तक बारिश में बढ़ोतरी और कुछ जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। वहीं गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों से अगले 2-3 दिन मानसून की वापसी के आसार है। राष्ट्रीय जल मिशन ने सुजलम भारत विजन के तहत वाटर कंजर्वेशन एंड रिचार्ज पर 6ठी वर्कशॉप आयोजित की है। इसमें पॉलिसी सपोर्ट, इनोवेशन और कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट पर जोर दिया गया। राज्यों ने वाटर मैनेजमेंट में अपनी सफल पहले शेयर की। ग्रामीण जल सुरक्षा को मजबूत करने के लिए मनरेगा और जल संरक्षण के संयोजन पर खास फोकस रहा। दिल्ली पहुंचे नॉर्थ ईस्ट के बुनकर भाई बहनों ने अपनी पारंपरिक कला का शानदार प्रदर्शन किया। उनके हाथों से बनी चादर, साड़ियां और टेक्सटाइल क्रिएटिविटी और मेहनत का प्रतीक है। अब इन बुनकरों को आधुनिक तकनीक, प्रशिक्षण और बेहतर बाजार से जोड़ने की योजना है ताकि उनकी कला और निखरे और आमदनी में इजाफा हो। इसके लिए आईसीआर, कृषि विभाग और वस्त्र मंत्रालय मिलकर काम करेंगे। ऐसी कृषि खबरों के लिए देखते रहे किसान ऑफ इंडिया न्यूज अपडेट।